बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद अरहम नवीद और अरहम से ह्यूरिस्टिक टॉक्स चैनल में आपको वेलकम करता हूं। तो फिर आज के वीडियो का टॉपिक इस चीज़ के बारे में है कि हम ऑस्ट्रेलियन पैरट्स का जो केज है वो चेंज कर सकते हैं या कि नहीं, खसूसन तब जब उन्होंने ब्रीड की हो। तो अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो व्यूअर्स, अपना टॉपिक स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरा एक सिंगिंग चैनल है जो कि अरहम नवीद के नाम से, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आपसे बस ये रिक्वेस्ट है कि आप मेरा चैनल विजिट करें। उधर आपको सॉन्ग्स मिलेंगे जो कि ऑफिशियल मैंने रिलीज़ किए हुए हैं, जैसे नेशनल सॉन्ग है और इंशाल्लाह सेकंड जो दूसरा मेरा सॉन्ग है माँ बाप की अजमत के बारे में, वो इंशाल्लाह हफ्ते वाले दिन 6 से 7 के दरमियान रिलीज़ कर रहा हूँ। तो आपसे जस्ट मेरी ये रिक्वेस्ट है कि मेरा चैनल विजिट करें। अगर आपको पसंद आए तो लाजमी सब्सक्राइब करें, लाइक करें और सपोर्ट करें। थैंक यू। तो फिर टॉपिक इस चीज़ के बारे में था कि ऑस्ट्रेलियन पैरट्स जो हैं उनके केजेस, पिंजरों को कब चेंज करना चाहिए। तो व्यूअर्स, याद रखिएगा आपने तब तक बर्ड्स को केजेस से शिफ्ट नहीं करना जब तक ब्रीड मुकम्मल ना हो जाए। अगर तो आपके परिंदों ने अंडे दिए हैं या अंडे देने वाले हैं, दोनों सूरतों में आपने तब तक पिंजरे की जगह या पिंजरों में से परिंदों को शिफ्ट नहीं करना जब तक वो ब्रीड मुकम्मल होकर बच्चे मटकियों से बाहर आकर सेल्फ ना हो जाए। अगर इस प्रोसेस के दौरान आप पिंजरा चेंज कर देते हैं या आप उसके अंदर चेंजेस लेकर आ जाते हैं, पिंजरे की जगह बदल दें या पिंजरे के अंदर कोई चेंजेस ले आए, तो आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। बर्ड्स जो है वो डिस्टर्ब हो जाएंगे। ये भी पॉसिबल है कि वो एग्स फेंक दें, ये भी पॉसिबल है कि एग्स में से उठ जाएं, एग्स में ना बैठें। अगर बच्चे दिए हों तो पॉसिबल है कि उन्हें खिलाना छोड़ दें। अगर तो आप जगह चेंज करेंगे तब पॉसिबल है कि वो खिला दें। लेकिन अगर आप पिंजरे में से बर्ड्स को शिफ्ट ही कर देंगे तो फिर अंडे भी 100% ज़ाया और बच्चे भी भूखे मर जाएंगे। तो ये चीज़ ज़हन में रखनी है कि आपने जब भी पिंजरा चेंज करना है या पिंजरे की जगह बदलनी है, आपने ये चीज़ ज़हन में रखना है कि आपके परिंदे तब ब्रीड पर ना हो, अंडों पर ना हो। अगर अंडों पर नहीं तो आप पिंजरा चेंज कर सकते हैं या जगह बदल सकते हैं या चेंजेस ला सकते हैं। तो यही आपके क्वेश्चन का आंसर था। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ आ गई होगी। थैंक यू सो मच। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।